एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं पूजा लूथरा। दोस्तों, एज यू नो कि सीजन चेंज हो रहा है और जब ये सीजन चेंज होता है ना, यानी गर्मी से सर्दी आती है, तो हमारे गले और हमारे नाक की शामत आ जाती है। मतलब हर किसी को जुकाम, खांसी, बुखार, सिर दर्द ये प्रॉब्लम्स होती ही है। एंड एलर्जीज की प्रॉब्लम्स तो बहुत ही कॉमन है। एंड दिल्ली एनसीआर में तो पोल्यूशन इतना ज्यादा है कि सब लोगों के नोज और थ्रोट में तो प्रॉब्लम बढ़ ही रही है। चाहे जितना मर्जी आप एयर प्यूरिफायर्स यूज कर लो, फिर भी ये प्रॉब्लम जा नहीं रही है। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक ऐसा काढ़ा जो कि आपकी सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी ये सब प्रॉब्लम्स को बहुत ही जल्दी खत्म करेगा। एंड संडे को मेरी तबीयत अचानक से बहुत ज़्यादा ख़राब थी। गले में दर्द और नोज़ में एलर्जी, छींकें आ रही थी, खांसी की प्रॉब्लम भी थी। एंड मैंने ये काढ़ा बना करके पिया एंड थैंक गॉड, मतलब एक ही दिन में मुझे काफ़ी रिलीफ मिला है। और छींकें, खांसी और गले में जो खिच हो रही थी वो ऑलमोस्ट चला गया है। नॉर्मली लोग काढ़े के बारे में बात करते हैं तो कड़वा होता है काढ़ा, बट ये काढ़ा बिल्कुल भी कड़वा नहीं है। इनफैक्ट बहुत टेस्टी है, बहुत सूदिंग है, बहुत रिफ्रेशिंग है। जैसे ही आप इसे पियेंगे ना, आपके गले में एक सूदिंग सा फीलिंग होगा आपको। एंड जो खिच की प्रॉब्लम हो रही थी, खांसी की प्रॉब्लम हो रही थी और जो नोज से सांस नहीं आ रही थी, वो बिल्कुल ठीक होता चला जाएगा। अगर आपको भी कोई खांसी जुकाम की प्रॉब्लम है, गले में दर्द है या छींकें आ रही हैं, तो आप फौरन इस काढ़े को बना के पी लीजिए, आपको इंस्टेंट रिलीफ मिलेगा। बच्चों को भी इसे दे सकते हैं। बच्चों को कितनी डोज में देना है, कितना देना है, वो मैं आपको बताऊंगी अभी। तो चलिए देख लीजिए ये काढ़ा कैसे बनाना है और कैसे यूज करना है। इस काढ़े को बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना है 2 ग्लास पानी, यानी कि तकरीबन 400 ग्राम पानी आपने एक पैन में लेना है। गैस ऑन कर देनी है, पानी को उबलने के लिए रख देना है। देन आपको चाहिए कच्ची हल्दी। कच्ची हल्दी आजकल मार्केट में मिल रही है। तकरीबन आधा इंच पीस लेना है आपको और उसको बारीक बारीक कट कर लेना है। एंड इसमें आपने पानी में डाल देना है। कच्ची हल्दी आपको ना मिले अगर, तो आप जो पाउडर्ड हल्दी होती है घर की पिसी हुई लेना, कलर वाली मत लेना, नहीं तो वो आपके गले में और इरिटेशन करेगी। घर की पिसी हुई 1/4 चम्मच आप हल्दी इसमें डाल देंगे। हल्दी एक नेचुरल एंटीबायोटिक होती है जो कि आपके गले के इन्फेक्शंस को खत्म करती है और ब्रीदिंग बहुत ही इजी हो जाती है इससे। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है जिंजर, यानी कि अदरक। आधा इंच अदरक का टुकड़ा आपको लेना है, छील के धो लेना है, बारीक टुकड़ों में काट लेना है, या फिर आप इसे कद्दूकस कर लीजिएगा और इस पानी में आप डाल दीजिए। अदरक आपके शरीर में गर्मी पैदा करता है, ब्लड फ्लो को बढ़ाता है, जिससे कि इन्फेक्शन जल्दी खत्म हो जाता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है पुदीना। पुदीने का अगर आप काढ़ा बनाकर पीते हैं तो आपके गले में जितने भी बैक्टीरिया हैं उनको किल करने का काम करता है पुदीना। एंटीसेप्टिक होता है, एंटीबैक्टीरियल होता है, साथ ही साथ बहुत ही सूदिंग फीलिंग देता है आपको, गले को आराम दिलाता है, कंफर्ट देता है। तो 10-15 पत्ते इसमें पुदीने के डाल देने हैं आपने। इसके बाद आपको ऐड करनी है 1/4 चम्मच अजवाइन। बहुत ज्यादा नहीं डालनी है क्योंकि बहुत गर्म होती है। अजवाइन जो है वो आपके गले से और आपके फेफड़ों से कफ को बाहर निकालती है। तो 1/4 चम्मच अजवाइन डालेंगे हम, इससे ज्यादा आपको नहीं डालना है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है 3 से 4 लौंग। लौंग भी आपकी जुकाम को, खांसी को खत्म करते हैं और इसमें नेचुरल एंटीबायोटिक एंड एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं। या फिर नेजल पैसेज में कहीं पे सूजन है तो वो दूर करता है और साथ ही साथ जुकाम में आराम दिलाता है। तो ये सारी चीजों को आपने पानी के साथ ही उबलने देना है। तब तक उबलने देना है जब तक पानी आपका आधा नहीं हो जाता, यानी 2 ग्लास पानी ऐड किया है तो वो 1 ग्लास नहीं हो जाता है। तो जब पानी उबल जाए, 1 ग्लास रह जाए, तो आप गैस को बंद कर दीजिएगा। अब आप इसे छान लीजिए। एक ग्लास में छानने के बाद जब ये गुनगुना रह जाए, यानी कि ल्यूक वार्म रह जाए, यानी पीने लायक रह जाए, आप इसे आसानी से पी सके, तो इसमें 1 चम्मच हनी यानी कि शहद ऐड कीजिए तो पीजिएगा। अच्छा, गरम में शहद नहीं डालेंगे, नहीं तो शहद टॉक्सिक हो जाता है और शहद में बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो नष्ट हो जाते हैं, तो काम नहीं कर पाएगा ये। इसलिए बिल्कुल हॉट में नहीं डालना है आपको। जब ये पीने लायक हो जाए, गुनगुना हो जाए, तो आपने इसमें हनी ऐड करना है। तो ये बन गया आपका काढ़ा। अगर आप बड़े हैं, अडल्ट हैं, तो आपको क्या करना है, पूरा ग्लास पीना है एक बार में सुबह और एक बार रात को सोने से पहले। बच्चों को दे रहे हैं तो 1/4 ग्लास दिन में 4 बार दीजिए। यानी 1 ग्लास आपने काढ़ा बनाया, उसको रख दीजिए और सुबह दीजिए, दोपहर को दीजिए 1/4 शाम को दीजिए और 1/4 रात को दीजिए। बनाने के बाद इसे फ्रिज में रखिएगा और 1 दिन से ज्यादा पड़ा हुआ काढ़ा आपने नहीं यूज करना है क्योंकि फिर वो टॉक्सिक हो जाएगा। तो इस तरीके से इस काढ़े को यूज कीजिए
और सर्दी जुकाम खांसी से मुक्ति पाइए। कैसा लगा ये वीडियो जरूर कमेंट करके मुझे बताइएगा। लाइक का थम्स अप का बटन है नीचे, जरूर दबा दीजिएगा उसको। और अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं देन प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल। सब्सक्राइब का रेड बटन है नीचे, उसे दबाइएगा। घंटी का बटन आएगा, उसे भी आपने दबाना है, क्योंकि उसी से आपको मिलेंगे नोटिफिकेशन जब भी मैं कोई नया वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करूंगी। तो आज के लिए इतना ही, लेकिन कल फिर मिलूंगी आपसे एक अच्छी सी होम रेमेडी के साथ। तब तक के लिए टेक गुड केयर ऑफ योर सेल्फ। बाय बाय।